जी अज अपने को संजापुर वाली दुकान पर बाई पहुँचे ने देहरादून तो ते बाई नूं लैके चले ने 2 12-12 इंची के 2 सिस्टम ते बाई नाल कराउने गल। हाँ जी बाई हुण दसो कित्थों आए बाई जी? आपां देहरादून तो आए बाई जी। अच्छा बाई जी अपना जिहड़ी म्यूजिक सिस्टम आ किवें लग्गिया तुहानूं शिवा कंपनी का? वधिया लग्गिया बाई जी। ते बाई जी कोई सेवा पानी च कमी? ठीक है। रेट रूट जायज़ लगे बिल्लो जी? ठीक है बाई जी। जे किसी भैन भाई ने अपने डैक लैना हो यूपी सहारनपुर जिले के विचों जाके तो होर भी बाई जी अपनी दुकान की जिहड़ी सही लोकेशन है वो हैगी दीप ढाबा नाल ते जिहड़ा सहारनपुर नूं ते हाए अंबाला बाईपास जा रहा इस दे उपर बिल्कुल नाल आ बिजली घर की अपने रखनी लोकेशन सही ये बिल्कुल सामने जो तुसीं देखोगे तो शिवा पंजाब वाले लिखा वा मिलूगा जी उत्थे। ठीक है धन्नवाद बाई जी।